हेलो दोस्तों, माई सेल्फ अजय कुमार। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कार्डियक साइकिल। दोस्तों, ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूनिवर्सिटी में हमेशा ये 7 नंबर में पूछा जाता है, इसलिए इस टॉपिक को आप ध्यान से देखना। इसे समझाने के लिए मैं आपको सबसे पहले हार्ट का और कार्डियक साइकिल का बेसिक बताता हूँ। उसके बाद फिर हम फेजेस देखेंगे, कार्डियक साइकिल में कितने फेजेस होते हैं। सबसे पहले हार्ट में 4 चैम्बर होते हैं: लेफ्ट आर्ट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल एंड राइट आर्ट्रियम। इसका बेसिक आपको मालूम होगा क्योंकि हम लोग नीट के लिए पढ़ते थे हार्ट और कार्डियक साइकिल। सबसे पहले हम देखते हैं हार्ट का बेसिक होता क्या है। पल्मोनरी वेन से लेफ्ट आर्ट्रियम में ब्लड आता है ऑक्सीजनेटेड। उससे ये बाइकस्पिड वॉल्व की मदद से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा से पूरी बॉडी में सर्कुलेशन होता है। फिर वहाँ से ब्लड आता है सुपीरियर वेना केवा की मदद से राइट आर्ट्रियम में, और राइट आर्ट्रियम से ट्राइकस्पिड से आता है राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी की मदद से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में चला जाता है, जहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है और फिर से लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स की मदद से लेफ्ट आर्ट्रियम में आता है और ये सर्कुलेशन चलता रहता है। दोस्तों, ये तो हुआ हार्ट का बेसिक। अब हम देखते हैं कार्डियक साइकिल का थोड़ा बेसिक देखते हैं, उसके बाद हम उसके फेजेस देखेंगे। सबसे पहले क्या होता है, लेफ्ट पल्मोनरी वेन से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट आर्ट्रियम में आता है और सुपीरियर वेना कावा से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट आर्ट्रियम में आता है। इस टाइम पर ये बाइकस्पिड वॉल्व्स और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स क्लोज होती हैं। उसके बाद जब इन आर्ट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन होता है यानी कि सिस्टोल होता है, तब ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व्स ओपन होती हैं और लेफ्ट आर्ट्रियम राइट आर्ट्रियम से ब्लड आ जाता है वेंट्रिकल्स में। अब वेंट्रिकल में आने के बाद इनका सिस्टोल खत्म हो जाता है और इनका स्टार्ट होता है डायस्टोल यानी कि डायलेशन, और इनका स्टार्ट होता है सिस्टोल वेंट्रिकल का। और ये रिलेशन होता है दोस्तों, आपने पढ़ा होगा, P इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम। अब अगर इनका डायस्टोल हो रहा है यानी कि इनका वॉल्यूम बढ़ रहा होगा और प्रेशर कम हो रहा होगा। अगर इनका सिस्टोल हो रहा है तो वॉल्यूम कम हो रहा होगा और प्रेशर बढ़ रहा होगा, यानी प्रेशर यहाँ पर कम है आर्ट्रियम में और वेंट्रिकल में ज़्यादा है। तो अगर प्रेशर ज़्यादा से कम में ब्लड फ्लो कर सकता है, इसीलिए उसे प्रिवेंट करने के लिए ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स क्लोज हो जाती हैं और यहाँ पर होती हैं सेमील्यूनार वॉल्व्स। सेमील्यूनार वॉल्व्स ओपन हो जाती हैं जिससे कि ये ब्लड जो वेंट्रिकल में ब्लड था वो चला जाता है सेमील्यूनार वॉल्व्स में। उसके बाद जब ब्लड चला गया, अब इनका भी डायस्टोल स्टार्ट हो जाता है और इसका डायस्टोल हो रहा होता है। तो दोनों ही डायस्टोल कंडीशन में हैं। इस टाइम पर जो ब्लड आएगा आर्ट्रियम में वो बिना आर्ट्रियम के सिस्टोल हुए भी ब्लड इसमें फ्लो कर जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वॉल्व्स ओपन हो रखे हैं, ये भी डायस्टोल कर रहे हैं और ये भी, और इस वाली कंडीशन को हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल। तो दोस्तों, ये हुआ कार्डियक साइकिल का कुछ बेसिक। अब देखते हैं वीडियो में डेफिनेशन ऑफ कार्डियक साइकिल। इसके नाम से मालूम पड़ रहा है कि इस प्रोसेस में जितने भी इवेंट्स होते होंगे उसके सीक्वेंस को ही हम कहते हैं कार्डियक साइकिल। It is defined as succession sequence of coordinated events in the heart which are repeated during every heartbeat in a cyclic manner. Events of cardiac cycle arterial events होते हैं और ventricular events. Arterial events which constitute arterial systole and arterial diastole. Second, ventricular events which constitute ventricular systole and ventricular diastole. नॉर्मल हार्ट रेट कितना होता है? 72 पर मिनट। ड्यूरेशन कितना होता है कार्डियक साइकिल का? 0.8 सेकेंड। आर्टेरियल इवेंट्स में आर्टेरियल सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड, आर्टेरियल डायस्टोल 0.7 सेकेंड। दोस्तों, ये सब हम डायग्राम में देख चुके हैं। वेंट्रिकुलर इवेंट्स, वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है 0.3 सेकेंड और वेंट्रिकुलर डायस्टोल 0.5 सेकेंड। आप इन सारे फेजेस के टाइम को इस डायग्राम से ध्यान रख सकते हो। आर्टेरियल सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड, वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड। अब क्योंकि टोटल होता है 0.8 सेकेंड, इसलिए जॉइंट डायस्टोल होता है 0.4 सेकेंड। आर्टेरियल डायस्टोल कितना होगा? टोटल होता है 0.8 सेकेंड और सिस्टोल है 0.1 सेकेंड, तो डायस्टोल हुआ 0.7 सेकेंड। वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है 0.5 सेकेंड का।
कार्डियक साइकिल का फर्स्ट इवेंट होता है आर्टेरियल सिस्टोल। आर्टेरियल सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड। दोस्तों ये समझाने के लिए मैं आपको एक ग्राफ दिखाता हूँ। अगर इसे आप समझ लो तो आपके लिए थ्योरी पार्ट काफ़ी आसान हो जाएगा। यह है ग्राफ और ये है हार्ट। हार्ट थोड़ा डब्बे जैसा लग रहा है लेकिन हार्ट है। यहाँ पे मैंने ये इसलिए बनाया है क्योंकि जब मैं आपको बताऊंगा कि आर्टेरियल सिस्टोल हो रहा है, आर्टेरियल का डायस्टोल हो रहा है, तब आप इसमें देखकर इमेजिन कर सको। तो ये ग्राफ है। कार्डियक साइकिल टोटल होती है 0.8 सेकेंड की। इसमें 4 इवेंट्स होते हैं, आर्टेरियल सिस्टोल, आर्टेरियल डायस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ये मैंने 2 जगह क्यों बनाया है ये अभी मैं आपको बताऊंगा। अब इन सब के हमने टाइम पढ़ लिए, जैसे कि आर्टेरियल सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड, आर्टेरियल डायस्टोल 0.7 सेकेंड, वेंट्रिकल सिस्टोल 0.3 सेकेंड, वेंट्रिकुलर डायस्टोल 0.5 सेकेंड, ये 0.4 सेकेंड और ये 0.1 सेकेंड, तो टोटल हुआ 0.5 सेकेंड। दोस्तों बच्चों को ये इमेजिन करने में दिक्कत आती है कि कौन सा इवेंट पहले वाले इवेंट के कितने टाइम तक ओवरलैप कर रहा है। इस ग्राफ में अगर आप समझोगे तो आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। आर्टेरियल का सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड, आर्टेरियल डायस्टोल होता है 0.7 सेकेंड। जिस टाइम पर आर्टेरियल डायस्टोल स्टार्ट होता है उसी टाइम पर वेंट्रिकल का सिस्टोल भी स्टार्ट हो जाता है। वेंट्रिकल का सिस्टोल 0.3 सेकेंड आर्टेरियल डायस्टोल के 0.3 सेकेंड से ओवरलैप करता है। उसके बाद जब वेंट्रिकल का सिस्टोल खत्म हो जाता है तब वेंट्रिकल का डायस्टोल स्टार्ट होता है और ये भी ओवरलैप करता है आर्टेरियल के डायस्टोल के साथ। लेकिन 0.1 सेकेंड वेंट्रिकल के डायस्टोल का 0.1 सेकेंड ओवरलैप करता है आर्टेरियल के सिस्टोल के साथ, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर बनाया है। वेंट्रिकल का 0.4 सेकेंड ओवरलैप करता है आर्टेरियल के डायस्टोल के साथ, लेकिन 0.1 सेकेंड ओवरलैप करता है आर्टेरियल सिस्टोल के साथ। अब देखते हैं हम थ्योरी पार्ट में। आर्टेरियल सिस्टोल। आर्टेरियल सिस्टोल होता है 0.1 सेकेंड। राइट आर्टेरियल सिस्टोल स्टार्ट जस्ट बिफोर लेफ्ट आर्टेरियल सिस्टोल। जो राइट चैम्बर है उसका सिस्टोल पहले स्टार्ट होता है जस्ट बिफोर लेफ्ट आर्टेरियल सिस्टोल के। आर्टेरियल जब सिस्टोल करता है इट कंट्रीब्यूट्स ओनली 10 to 20% टू वेंट्रिकुलर फिलिंग। दोस्तों हमने पढ़ा था जब आर्टेरियम में ब्लड आता है तब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स क्लोज होते हैं और जब आर्टेरियल सिस्टोल होता है तब ये ओपन हो जाते हैं। तो उसकी वजह से, ओपन होने की वजह से ब्लड वेंट्रिकल में जाता है। तो वही लिखा हुआ है कि आर्टेरियल का सिस्टोल कंट्रीब्यूट 10 to 20% वेंट्रिकुलर फिलिंग। थ्रू आउट द आर्टेरियल सिस्टोल ड्यू टू प्रेशर ग्रेडियंट ब्लड फ्लोज फ्रॉम द आर्टरिया इनटू द वेंट्रिकल्स। सेकेंड फेज है आर्टेरियल डायस्टोल। आर्टेरियल डायस्टोल होता है 0.7 सेकेंड। अब दोस्तों ग्राफ में देखो आप फिर से, आर्टेरियल का डायस्टोल 0.7 सेकेंड का है। इसको हम 2 भाग में डिवाइड कर सकते हैं। पहला भाग वो जिसमें वेंट्रिकल का सिस्टोल इसके 0.3 सेकेंड के साथ ओवरलैप कर रहा है और दूसरा भाग वो जिसमें वेंट्रिकल का डायस्टोल 0.4 सेकेंड के साथ इसके साथ ओवरलैप कर रहा है। यही लिखा हुआ है इट कैन बी डिवाइडेड इनटू फर्स्ट 0.3 सेकेंड, first 0.3 second which coincide with ventricular systole and later 0.4 second which synchronizes with the ventricular diastole. In the beginning of arterial diastole the AB valves are closed. दोस्तों जब आर्टरी का डायस्टोल स्टार्ट होता है तब वेंट्रिकल में सिस्टोल स्टार्ट हो जाता है और उसकी वजह से जो एवी वॉल्व्स होती हैं वो क्लोज हो जाती हैं ताकि ब्लड वापस से ना आए। इसीलिए बिगिनिंग ऑफ आर्टेरियल सिस्टोल में एवी वॉल्व्स क्लोज हो जाते हैं बिकॉज ऑफ अ फॉल इन प्रेशर ऑन द आर्टेरियल साइड एंड राइज इन द इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर। ड्यूरिंग दिस फेज वेन्स पोर देयर ब्लड इनटू द आर्टेरिया। दोस्तों अभी तक हार्ट में हो क्या क्या चुका है इस डायग्राम से देखो आप। अभी तक आर्टेरियम में ब्लड आया था और उस टाइम पर बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स क्लोज हो रखे थे। आर्टेरियम में सिस्टोल हुआ जिसकी वजह से वॉल्व्स ओपन हो गए और ब्लड आ गया वेंट्रिकल्स में और इसने कंट्रीब्यूट किया 10% ऑफ वेंट्रिकुलर फिलिंग। इसके बाद आर्टेरियम का डायस्टोल स्टार्ट हो जाता है और वेंट्रिकल का सिस्टोल स्टार्ट हो जाता है। वेंट्रिकल की सिस्टोल होने की वजह से, क्योंकि यहाँ प्रेशर बढ़ता है,
इसीलिए जो यहाँ पे सेमील्यूनर वॉल्व्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं और ब्लड चला जाता है बॉडी में सर्कुलेट करने के लिए। जब 0.3 सेकंड के बाद वेंट्रिकल का सिस्टोल खत्म हो जाता है तब स्टार्ट होता है वेंट्रिकल का डायस्टोल, और जब वेंट्रिकल का डायस्टोल स्टार्ट होता है तब ये वॉल्व्स ओपन हो जाती हैं और इसी कंडीशन को हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल, यानी कि आर्ट्रियम भी डायस्टोल कर रहा है, आर्ट्रियम भी इस टाइम पे डायस्टोल कर रहा है और वेंट्रिकल का भी डायस्टोल हो रहा है। इसी कंडीशन को हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल। और जॉइंट डायस्टोल में होता क्या है, ब्लड पहले से आर्ट्रियम में आ रहा था और वही ब्लड जब जॉइंट डायस्टोल स्टार्ट होता है तो जो ब्लड इसमें आ रखा था वो आ जाता है वेंट्रिकल में, और जॉइंट डायस्टोल की वजह से वेंट्रिकुलर फिल होता है 80 to 90%। यही थ्योरी में लिखा हुआ है, देखते हैं। वेन से ब्लड आता रहता है आर्ट्रिया में ताकि जब जॉइंट डायस्टोल हो तब जो ब्लड भरा आर्ट्रियम में वो आ सके वेंट्रिकल में। When the 0.3 second of arterial diastole is over, the AV valves open as the pressure in the ventricle falls. So, blood from the arteria rushes into the ventricle. दोस्तों यही वो कंडीशन है जॉइंट डायस्टोल वाली, और ये ब्लड आया कहाँ से, जो पहले से ब्लड आ रहा था, थ्रू आउट द लेटर पार्ट ऑफ आर्टेरियल डायस्टोल, एंड इट कंट्रीब्यूट टू 80 to 90% ऑफ वेंट्रिकुलर फिलिंग। अब देखते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है 0.3 सेकेंड। राइट वेंट्रिकल स्टार्ट अर्लियर देन लेफ्ट वेंट्रिकल। जस्ट व्हेन वेंट्रिकुलर सिस्टोल इज अबाउट टू स्टार्ट, एवी वॉल्व्स ऑन बोथ साइड क्लोज। और दोस्तों एवी वॉल्व का क्लोज होना ही सिग्नल देता है हार्ट को कि तुम वेंट्रिकल का सिस्टोल स्टार्ट कर दो। क्लोजर ऑफ एवी वॉल्व्स सिग्नल्स द ऑनसेट ऑफ सिस्टोल एंड प्रोड्यूसेस द फर्स्ट हर्ट साउंड लब। एवी वॉल्व्स क्लोज हुए उसकी वजह से फर्स्ट हर्ट साउंड आता है लब। इसका मतलब फर्स्ट साउंड इंडिकेट कर रही है ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। द इंटरवल बिटवीन फर्स्ट एंड सेकेंड हार्ट साउंड डिनोट्स द ड्यूरेशन ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। दोस्तों सेकेंड हार्ट साउंड तब आता है जब सेमील्यूनर वॉल्व्स क्लोज होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि इंटरवल बिटवीन फर्स्ट एंड सेकेंड हार्ट साउंड डिनोट्स ड्यूरेशन ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल इज डिवाइडेड इनटू 3 सब फेजेस। फर्स्ट आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज, सेकेंड मैक्सिमम इजेक्शन, थर्ड रिड्यूस्ड इजेक्शन। दोस्तों इस टाइम पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पर हार्ट की कंडीशन क्या है ये देखते हैं हम। जब वेंट्रिकल का सिस्टोल हो रहा होगा तब जो ये एवी वॉल्व्स हैं ये क्लोज होंगे, सेमील्यूनर वॉल्व्स भी क्लोज होंगे, लेकिन कुछ टाइम के बाद क्योंकि वेंट्रिकल का सिस्टोल हो रहा है, यहाँ प्रेशर बढ़ रहा है, इसलिए कुछ टाइम के बाद सेमील्यूनर वॉल्व्स ओपन हो जाएंगे। तो ये कंडीशन है हार्ट की जब वेंट्रिकल का सिस्टोल हो रहा है। थ्योरी में देखते हैं इन तीनों फेजेस को हम। पहला फेज है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज। ड्यूरिंग दिस इंटरवल द सेमील्यूनर वॉल्व्स ऑफ द पल्मोनरी आर्टरी and aorta remain closed. AV valves are already closed. As the blood is incompressible and the ventricles are contracting as closed cavities, there is no change in the volume of the ventricle. Hence, pressure rises and is known as isovolumetric phase. प्रेशर बढ़ रहा है लेकिन वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसलिए हम कहते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक फेज। At the end of this phase, the rising intraventricular pressure forces the semilunar valves to open, initiating the ejection of blood from the ventricles into the aorta or pulmonary artery. This starts the ejection phase. Second phase, maximum ejection phase. The intraventricular pressure reaches peak level due to maximum force of contraction. Pressure gradient between the ventricles and corresponding vessels is maximum. Hence, maximum blood flows into the vessels during this phase. तीसरा फेज आता है reduced ejection phase. अब क्या होगा? The pressure gradient become less due to decreased force of contraction. So, the blood flow from the ventricles into the corresponding vessels become less. Right ventricular ejection starts
a little earlier than the left ventricular one and finishes later. At the end of systole, semilunar valves close due to the pressure gradient between the vessels and the ventricles. Closure of semilunar valves produces the second sound which is dub. दोस्तों अगर आपने इसका कंसेप्ट समझा वेंट्रिकुलर सिस्टोल का, तो ये तीनों फेजेस आप एक बार भी पढ़ोगे तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद आता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। इट स्टार्ट जस्ट बिफोर द क्लोजर ऑफ सेमीलुनार वॉल्स। दोस्तों सेमीलुनार वॉल्स के क्लोज होने से जस्ट बिफोर ये फेज स्टार्ट हो जाता है। वेंट्रिकुलर डायस्टोल इज डिवाइडेड इनटू फर्स्ट प्रोटोडायस्टोल, सेकंड आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, थर्ड वेंट्रिकुलर फेज। पहला है प्रोटोडायस्टोल। ड्यूरिंग दिस फेज ventricular ejection has almost stopped. Pressure in the vessels exceed the ventricular pressure and this phase end with the closure of semilunar valves which causes the second heart sound. Semilunar valves के close होने से second heart sound produce होता है। Isovolumetric relaxation phase. At the end of protodiastole, semilunar valves close and AV valves are closed before. The ventricles are relaxing as closed cavity. By this time, the arteria are getting filled. दोस्तों इस टाइम में आर्ट्रिया ब्लड से फिल होता रहता है और इंट्रा आर्टेरियल प्रेशर बिल्ड्स अप। दिस ओपन, अगर प्रेशर बढ़ेगा तो एवी वॉल्व्स ओपन हो जाएंगी, इसलिए दिस ओपन्स द एवी वॉल्व्स एंडिंग दिस फेज। ब्लड फ्लोज इनटू द वेंट्रिकल्स स्टार्टिंग द स्टेज ऑफ वेंट्रिकुलर फिलिंग। अब वेंट्रिकुलर फिलिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। वेंट्रिकुलर फिलिंग को हमने इट इज डिवाइडेड इनटू थ्री सब फेजेस। फर्स्ट रैपिड फिलिंग फेज, सेकंड स्लो फिलिंग फेज, थर्ड सेकंड रैपिड फिलिंग फेज। फर्स्ट है फर्स्ट रैपिड फिलिंग फेज। ड्यू टू हाई प्रेशर ग्रेडियंट 70% ऑफ वेंट्रिकुलर फिलिंग टेक्स प्लेस। ड्यूरिंग दिस फेज देयर इज अ सडन फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम द आर्टेरिया इनटू द वेंट्रिकल्स। This causes vibration of the ventricular myocardium, resulting in the production of third heart sound. Slow filling phase. As the pressure gradient is less, only 10% of ventricular filling takes place during this phase. Reduced ejection phase. The pressure gradient becomes less due to decreased force of contraction. Hence the blood flow from the ventricles into the corresponding vessels become less. Right ventricular ejection starts earlier than the left ventricular one and finishes later. दोस्तों अभी कार्डियक साइकिल खत्म हो गया। अब हमें इसे लिखना कैसे है यूनिवर्सिटी एग्जाम में, ये सारे फेजेस अब एक साथ याद कर लेना, इसलिए मैंने सबको एक साथ लिख दिया है। और इन नोट्स को जो आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मिल जाएंगे उन्हें आप 2 से 3 बार रीड लगा लेना। फिर उसके बाद यूनिवर्सिटी एग्जाम में ये फेजेस लिखने के बाद इनमें आपको जो भी 2-3 पॉइंट याद आए उन्हें आप लिख देना और एक फ्लो चार्ट और एक ग्राफ बना देना। एग्जामिनर आपको 90% से ज़्यादा मार्क्स इस कार्डियक साइकिल में दे देगा। तो इस तरह से आप इसे यूनिवर्सिटी में लिख सकते हो।